स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप और प्रधाननगर थाना की पुलिस ने बिजली विभाग की बोर्ड लगी एक 4 पहिया वाहन से भारी मात्रा में प्रतिबंधित कप सिरप जब्त किया है। वहीं इस मामले में 2 लोगों को भी गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों के नाम 40 वर्षीय दुलाल चौधरी और 46 वर्षीय दिलीप दास है। ये दोनों इस्लामपुर के निवासी है। सूत्रों के अनुसार गुप्त सूचना पर एसओजी और प्रधाननगर थाना की पुलिस ने सर्किट हाउस संलग्न इलाके में बीती रात अभियान चलाकर पश्चिम बंगाल सरकार की बिजली विभाग का बोर्ड लगी एक सफेद रंग की WB913314 नंबर की एक 4 पहिया वाहन को रोका। जब वाहन चालक से पुलिस की टीम ने पूछताछ की तो उस पर शक हो गया, जिसके बाद वाहन की गहन तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान वाहन से 7 कार्टून प्रतिबंधित कप सिरप बरामद हुआ, जिसका बाजार मूल्य 5 लाख रुपए से अधिक है। जिसके बाद प्रतिबंधित कप सिरप की तस्करी के आरोप में पुलिस ने दुलाल और दिलीप को एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया। आज दोनों आरोपियों को सिलीगुड़ी अदालत में पेश किया गया है। दूसरी तरफ पुलिस अब वाहन में बिजली विभाग के बोर्ड के संबंध में खोजबीन शुरू कर दी है। पुलिस को प्राथमिक अनुमान है कि बिजली विभाग का बोर्ड तस्करी करने के लिए लगाया गया होगा। पचास 50,000 लोगों को अपनी मंजिल से है जोड़ा और नई उत्साह के साथ आए हैं फिर से थामने आपका हाथ। श्री शांति होंडा।